हेलो गाइस गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो मुझे सकाळु उठिली देखिली बहुत जोरे वर्षा होची आउ भाबिली बाहर को जी वर्षा छाड़ी गले। तो ये देखंतु कितने जोरे वर्षा होची आउ वर्षा रे इच्छा होची माने एमिति तो वेदर बहुत भल लागुच किंतु इच्छा होची जेमिति बाहर को जाय पई वर्षा होची। तो वर्षा छाड़िले मु भाबुची बाहर को जो किछि खाइबी। तो ये देखंतु वर्षा छाड़िला परे कितने सुंदर वेदर हो जाइए आउ मु एबे रिसेंटली जस्ट बाहर को आछि। ये देखंतु आकाश केते सुंदर देखा होची। तो एबे जस्ट मो रास्ते रे जाऊ जाऊ देखिली केते सुंदर सुंदर पूरा लाली लाली लिचु होइछथि। तो मुझे जेतबे भाई को पचारदेली भाई लिचु केते सी मते कहले 300 टका। तो मु सीधा से लिचु देखिक सीधा पळै आसिली आग को रास्ता रे बढ़िली आ देखिली रतनदीप रे भीतर को जाई देखिली एते सारा स्नैक्स दुकान अछि आ भाबिली कोडा नेबी कंफ्यूज हे गेली जे एते सारा स्नैक्स भीतर मु कोडा नेबी। तो मु चूज भी करि पालिनी कोडा नेबी इच्छा होतला जेंति सब उठी नि जिवे आ ता साइड रे थिला एपर साइड रे ग्रोसरी जोठी की चावल फळ सब मिलथिला। तो रतनदीप रु बाहर के मु सीधा एबे आसुथली हॉस्टल को जोठी देखिले कि एते सुंदर बादल घेरी जाइए आकाश रे जेमिति लागुथला पुणी वर्षा छाड़ी पुणी आउथरे वर्षा हबो। बट जानी मो वर्षा हम कि नहीं किंतु सीरियसली आज वेदर एत भल था। तो आज ब्लॉग को मुझे रखुची।